अकोला के मध्यवर्ती बस अड्डे पर महिलाओं के आभूषण चोरी करने वाले महिला चोर को सिविल लाइन पुलिस ने गिरफ्तार किया है आरोपी ने दस चोरी के अपराध स्वीकार किए हैं पुलिस ने उसके पास से अस्सी ग्राम सोने के आभूषण जब्त किए हैं अकोला के मध्यवर्ती बस अड्डे पर सक्रिय एक महिला चोर को सिविल लाइन पुलिस ने चतुराई से जाल बिछा गिरफ्तार कर लिया है गिरफ्तार महिला का नाम रोहित गायकवाड़ उम्र 26 वर्ष निवासी पिवंद खुर्द तहसील तेलारा बताया गया है सत्तावीस अप्रैल को पंचफुला गुलाबराव माड़वे नामक महिला के गले गलेगन घाट से अकोला यात्रा के दौरान बस में साढ़े ग्राम वजन की स्वर्णपोत चोरी हो गयी थी इस घटना की शिकायत सिविल लाइन थाने में दर्ज होते ही पुलिस निरीक्षक जयवंत सातव के मार्गदर्शन में एक विशेष टीम गठित की गई। गुप्त सूचना के आधार पर जांच प्रारंभ हुई और कुछ ही घंटों में संदिग्ध महिला को गिरफ्तार कर लिया गया पूछताछ में आरोपी महिला ने दस अलग अलग चोरी के अपराधों को स्वीकार कर लिया है पुलिस ने उसके पास से लगभग 80 ग्राम वजनी स्वर्ण आभूषण और तीन लाख नौ हजार एक सौ अड़तीस रूपए का अन्य सामान जब्त किया है इस प्रभावी कार्रवाई का नेतृत्व पुलिस उप निरीक्षक दिनेश पवार ने किया वर्तमान में आरोपी महिला से गहन पूछताछ जारी है तथा पुलिस को और भी चोरी के मामले के खुलासे की संभावनाएं दिखाई दे रही है इस कार्रवाई से अकोला में यात्रियों के बीच विश्वास का वातावरण पुनः रचित हुआ है सत्तावीस तारखेला बस स्टँडवर एका सत्तर वर्षीय महिलेच मणिमंगल सूत्र एका अज्ञात व्यक्तीने चोरल्याची तक्रार पोलीस स्टेशनला आली होती त्यानुसार आपल्या पोलीस स्टेशन येथील दिवी पथकाला मी तात्काळ बस स्टँड इथे रवाना केले होते इथे एक महिला कीर्ती सागर वानखेडे तिला या प्रकरणी ताब्यात घेतले असता अंगधर्दी तिने चोरलेलं जे मूळ मंगळसूत्र आहे ते प्राप्त झालं त्यानुसार तिला विश्वासात व सखोल चौकशी केली असता तिने अकोला बस स्टँडवर यापूर्वी दहा प्रश्न दहा गुन्हे केलेले आहेत त्या संदर्भात ते सगळी माहिती घेतली असता दहा गुन्हे सिव्हिल लाईन पोलीस स्टेशनचे उघडकीस आले या सदर गुन्ह्याचे पूर्ण तपासामध्ये माननीय एस सर बच्चन सिंग सर ऍडिशनल एस पी डोंगरे सर आणि डीवाय एस पी सर यांचं मुलाचं मार्गदर्शन लाभलं दहा गुन्ह्याचा पूर्ण मुद्देमाल रिकवर झालेला आहे आणि पुढील तपास त्या अनुषंगाने चालू